Okay, good morning, everyone. Let's start. So in previous class, we discussed about how to connect to database and how can we insert data into database, right? Using PHP script. So here is the thing that we discussed. We talked about front end and client end. Then we studied request and response a bit. Then we came to CRUD operation. That means creating, reading, deleting, and updating database. So basically we have to use SQL commands and we need to execute those commands using PHP script. Clear? We also talked about Jamf server, where we have servers like Apache and MySQL server. And there is a function MySQLi connect, using which we can connect to the database. So whatever operation you want to perform, first we have to connect to the database. And there are basically four arguments that we can pass to this function MySQLi connect. First is host name, second is username, third is password, and fourth is database name. So we already created a database with name full stack web development. Then I told you a lot of things. So let me show you once. Here is the database with name web. There are two tables in it. We already discussed how can we create these tables. And then there is a question I gave to you. इस क्लास के यहाँ तो आ जाओ, इतना इंतजार क्यों कर रहे हैं आप? ठीक है, फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो इतना क्यों घबरा रहे हैं? जो फर्स्ट टाइम आ रहे हैं वो तो बैठे हैं आराम से, म्यूट कर दो प्लीज. ओके, सो देयर आर टू टेबल्स. वन इज यूजर्स टेबल. We have inserted some data here using multiple ways. So you can insert the data from this server, from this place. But this is not a good way. We already discussed that. So we want to use a PHP script. And to insert the data from PHP script, we need something like this. Like this, we need a form. Here we can fill some data. We'll click on the submit and then data will be submitted and will be inserted to the database. Clear? Everyone getting me? So here is the script for collecting it to the database. This is a script for connecting to the database. Second is, how can you insert data into database? So first you have to, okay, let me change the, बात नहीं. अब देखो आपके पास दूसरे को रिमूव करने का ऑप्शन आ रहा है. ठीक है, ओके. सो फर्स्ट वी हैव टू क्रिएट अ फॉर्म लाइक दिस. Are you able to see this? Right. So we can create this form. And it looks something like this.
Here you can fill the data. Click on the submit and data will be submitted to database. So what is the script to insert the data into database? Whatever data we are getting from the form using some method like post or get, we'll take this data or we'll extract the data from the form first. And here you can see the highlighted one. This is the data we have extracted from the database, right? You can see all this code into GitHub. I have already pushed that. Second, you have to insert this data into database using a SQL query. So here is the SQL query we have written. Insert into users. Users is the table name. Then we have column name, username, email, contact, and city. There is one more column which is ID, but we have not written it here just because that can be incremented on itself. So we are not going to write ID here. If you want to write it, there is no issue. You can write that. And after that, we are passing values, whatever we have extracted from the form, right? So this is the SQL query you have created right now. And then there is a function MySQLi query, which is going to execute this query. So first argument to this query is con, which is connection. And you can find out this variable in config file. So this is basically a handler which is pointing to the database, right? Or you can say database handler. So from the first argument, you are saying that this is the handler or this is a pointer to database. And second one is the query that you want to execute on that particular database. Clear? Everyone getting me? Is it clear? Okay. So this is something from which you can add a data to the database. Second thing, you want to extract that data. You want to read that data. For that, we have created a file, details.php. So how can you do that? First, we have to include config file that we did in our last lecture. Second one, you are selecting everything from the users. This means you are extracting all the records, right? You have a table. You are extracting all the data records from that table, particular table users. And in the second statement, on the seventh line, you are executing that particular command or particular SQL query, right? So when that query is executed, you will get something in the variable result. In the next statement or in the ninth line, we are testing a condition whether that result has number of rows greater than zero or not. If that result has number of rows greater than zero, that means there is some record in that database or in that particular table, right? If there is something, we can show it in the form of table, HTML table, right? So here is the table. This is heading part. We already know that. How should we write this? And now here we are combining PHP and HTML together. So in this part, you can see this is HTML, this is PHP code, whatever I am highlighting here. And after that, again, HTML starts. And the thing that is dynamic, we need to write it in the form of PHP. Clear? So you can see here, we are writing echo row username. This means this is going to be dynamic. So basically, there are multiple rows in the database, but we want to write it once. And we want it to print multiple rows. And here is the result of this. I will change this add to details now. So here is the result of that particular query. Clear? Everyone getting me? You can see the code once again. So these are four things that we are extracting from the database: username, email, contact, and city. And after that, we are putting a button with edit and second button having delete. It means if we
click on these buttons, we will be redirected to some other page, or we'll be directed to some other script which is going to edit that particular record or delete that particular record. Clear? So this highlighted one is the part for edit, and you can see how we are inserting dynamic ID for this particular record. So if you go to details page, you can see whenever I am hovering mouse over edit link of a particular record, you can see on the bottom left corner you are seeing the ID also. Can you see it? ID 1. If I put mouse on second one, you will see edit.php question mark ID equal to 2. So let's try to click this, and you can see on the URL we are getting ID equal to 2. So this is something like get method of, right? It's like something get method. And now you can extract ID from this URL using get super globals. You remember this, right? So let's go to another page now, which is edit.php. And whenever we are going to edit.php, here we are extracting this ID from get super globals. And second is the SQL query. What this query is doing? Select star from users where ID equal to this. Whatever we are getting from here, which is 2 in this case, right? If you click on some another one, maybe this one, so you can see ID equal to 12 is here, right? And why we are doing this? Because we want to edit that particular record. That's why we need ID of that particular record. If you don't have an ID, how we are going to edit that record? Clear? So we need ID of that particular record, whichever we want to edit. Suppose you don't have any ID, you want to click on this, and you don't have any ID here. Then how do you know that which ID or which particular record you are going to edit? You need something for that, right? That's why we have written code something like this. And now we are extracting ID from here. We are getting data from the database for this ID, right? And why we are getting, or why we are fetching record from database? Because in the edit page, we want to show those values, right? And if user want to, or maybe wishes to edit only one record, he can do that. There are 4 or 5 fields, right? In a form, there could be multiple fields. So user can edit any field as per his wish. So suppose I click on this first one, and username is this, email is this, contact number is something like this. These are 4 fields, and these are already in database. If I want to change email, I want to change D to Deepak. So I will write only this, click on update button, and it will update the record. Are you getting me? This is clear, right? So let's go back. What is the statement after this? What should we do? In the 4th line, what should we do now? We have to write MySQLi query function, because we want to execute this SQL query and fetch the data from the database. And whenever you execute this query, you are going to get something, and you can store that thing in a variable result as you did in details page. Clear? Is it clear? Any confusion? Any questions?
No questions so far? So my SQLite query is executing this particular SQL command and fetching the data from database. Now we have data, or you can say a particular row which has this ID in result form. What should we do ahead? From the result, we can use same function as we did in our details page, fetch associative, and using fetch associative, we will get an associative array. And this is actually a row, so we can store this in a variable row. Now from this row, we have to get all the fields. And what are those fields? First field is username. So this thing we are getting from the database. You can see we have username, email, contact, and city. Clear? So this thing we are getting from the database. So I will write all these username, and I will store this in a variable. Variable name is also same. You can change this variable name. You can write user also, or maybe any other variable, whatever you want. But I am writing username. Put a semicolon after this. So we need four values. Second one is email. Third one is contact. And fourth one is city. Here also we need email, contact, and city. So now we have four values from the database, right, for that particular ID. So what is the next option? What is the next thing we have to do? What is the next thing now? So first thing that you have to do here, in values you have to put these things, right? See here, I am removing this value as of now, and then you can see the effect. I will go back to the page, refresh this. In the first one, I am clicking on edit. Okay, there is some error. Undefined variable con. Okay, can anyone tell me why this error is coming? What is the reason for this error? We have not included config file, so it's not able to recognize variable con. So I will add this or include this file here. Let's go back. Silence, please. Click on edit again. Now you can see we have edit page, but we don't have any values in these fields, right? Let us change code a bit. In the first one, in place of value, we have to put something here. And what is that? Username from above.
and how can you put that like this php then close php echo username. Let's check whether it's working or not. Click on edit and you can see we are getting username now. Is it clear everyone? Similarly, we can do it with others. So copy this whole thing from here. Right, so we'll make it email. Contact and city. Let's click on edit again. And now you can see every field is filled, right? Let's try for some other. City is not selected. Let me check it again. I think there is some issue in the code. It's fine. Can anyone tell me how can we select the city? There are multiple lists, right? While filling the values, that's okay. But in this, when we have multiple options, we need to select a particular option based on this city we are getting from the database.
So we will have to make a new option. In general, if you want something to be selected, you write selected like this. Let's refresh the page. So you get this selected, right? But when we are getting city from here, how can you make that particular thing selected? Is it something like this? No. सर इसमें भी वैसे नहीं कर सकते क्या कि जैसे पेज पे लिख दी कि इफ सिटी इक्वल्स टू जयपुर तो इको सिलेक्टेड यहाँ पे भी कुछ डायनेमिक करना पड़ेगा ना मुझे ऑन क्लिक फंक्शन उस पे क्या करेंगे नहीं पीएचपी के थ्रू ही कर लो फिलहाल तो ठीक है जावास्क्रिप्ट की बात भी नहीं करते हैं फिलहाल यहीं पे कुछ ऐसा कर लो कि सेलेक्ट हो जाए ऑफ ग्रुप ऑफ ग्रुप ओके वो कहां पे हम यूज करेंगे सर जैसे कि जो कस्टमर सेंटर है तब मैंने ऑफ ग्रुप लेवल का ओके ठीक है तो ऑप्शन ये सब अवेलेबल किए उसके बाद यहां पे जैसे कि यहां पे ये ऑफ जो सिलेक्शन ऑप्शन है अब यहाँ पे आप कोई भी चीज सेलेक्ट कर सकते हैं क्वेश्चन पता है ना क्या करना है हाँ सर जैसे कि हम जैसे एडिट कर रहे हैं तो एडिट करने में क्या होता है डेटाबेस में जो भी चीजें होती है वो आ जाए हमारे पास ठीक है अब देखो जैसे ये पेज है अगर बैक करूं मैं तो किसी में भी देखो अगर इसमें जाऊंगा तो बाय डिफॉल्ट ये देखो अभी जयपुर सेलेक्टेड है इसमें ऐसा क्यों है क्योंकि हमने कहीं सेलेक्टेड पे ये किया हुआ है ठीक है लेकिन होना क्या चाहिए था होना ये चाहिए था कि डेटाबेस में तो देहरादून पड़ा हुआ है ना तो एडिट पे क्लिक अच्छा। करें तो यहाँ पे देहरादून ही आना चाहिए।, ये वाला सिलेक्टेड होना चाहिए हमें कुछ ऐसी कंडीशन यहाँ पे लगानी ये है मेरा बोलना क्वेश्चन ये है
ठीक है, ये ट्राई करो। सर आप इसमें वो कर सकते हो, ऑप्शन वैल्यू इज इक्वल टू एक बार फील्ड क्रिएट कर लो और इसमें टॉप में ऑप्शन वैल्यू जो हमने जो सिलेक्ट किया है सिटी वो पीएचपी से प्रिंट कर दो, तो जो टॉप में होगा वही आ जाएगा। एक और टॉप में ऑप्शन वैल्यू कर सकते हो। कोई कंडीशन लगा सकते हैं यहाँ पे ऐसे जिससे हम पर्टिकुलर सिटी को सिलेक्ट कर पाए जो भी डेटाबेस में है। मैं कोई कंडीशंस लगा रहा हूं, देख लीजिए आप तब तक। आपको एक चीज बताएं कि हम जब सेलेक्टेड यहाँ पे एक एट्रीब्यूट रखेंगे तो वो पर्टिकुलर चीज सेलेक्ट हो जाएगी, राइट? ऐसा ही हो रहा है, लेकिन वो चीज हमें डायनेमिक बनानी है। एक बार फिर से देख लीजिए, ये पीएचपी वाला पार्ट में हटा रहा हूं कि जयपुर सेलेक्टेड है अभी, राइट? तो किसी भी पेज पे आप चले जाएंगे, जैसे फर्स्ट वाला एडिट वाला दिख रहा है आपको, इसमें सिटी देहरादून है बट मैं एडिट पे क्लिक कर रहा हूँ जयपुर आ रहा है, ठीक है। इसके बाद मैं किसी सेकंड सिटी में दिल्ली है, क्लिक किया तब भी जयपुर आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे सिलेक्टेड में जयपुर है, सबके लिए जयपुर है, राइट? लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें सिलेक्टेड किस बेसिस पे करना है कि सिटी की पर्टिकुलर वैल्यू डेटाबेस में क्या है, राइट? तो यहाँ पे पीएचपी वाला कोड लिखते हैं, सिलेक्टेड को चेंज करना है हमें। देखो, इफ सिटी इक्वल टू देहरादून, उसके बाद कुछ करेंगे, ये तो करना है। इफ एल्स इसमें भी वैसे ही लगता है जैसे बाकी सी या सी प्लस प्लस में लगाते हैं आप। तो अगर ऐसा है तो इतना करने के बाद क्या कर रहे हैं आपको, अगर मैं इसको देखो यहां से हटा के, अभी यहां पे थोड़ा अजीब सा लग सकता है, यहां पे लिखता हूं कोड पीएचपी, उसके बाद नीचे उसको कॉपी कर देंगे, अलग अलग लाइन में करते हैं। अगर देहरादून है तो हमें क्या करना है, फिर हमें सेलेक्टेड इक्वल टू समथिंग कुछ लिखना है कि सेलेक्टेड है या नहीं है, या इस तरीके से करते हैं इको, ठीक है, या ऐसा भी कर सकते हैं। पहले इतने से ट्राई कर लेते हैं, इतने से क्या हो रहा है, ठीक है।
सबके अभी चेक अभी चेंज करते हैं ना, अभी इतना समझो पहले, बच्चों बातें मत करो, ठीक है। इसको एक ही लाइन में लिख लेते हैं पूरा, तो इसको कट करेंगे। ठीक है, सेकंड वाले में जाएंगे तो देहरादून नहीं लिखना है, यहाँ पे दिल्ली लिखना है। थर्ड वाले में दिल्ली नहीं लिखना है, जयपुर लिखना है। वो कंडीशन चेक करेगा, उसके बेसिस पे वहां पे इको सेलेक्टेड कर देगा या नहीं करेगा। तो एक बार ट्राई करते हैं इसको। फर्स्ट वाले पे क्लिक किया, देहरादून आ रहा है। सेकंड वाले पे ट्राई करते हैं, दिल्ली आ रहा है। सही, अब सेलेक्टेड सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है देखो। थर्ड पे क्या, जयपुर आ रहा है। अब सही है, किसी पे भी रैंडमली कर लेते हैं, जैसे यहाँ पे सबसे नीचे वाले पे। अच्छा, अभी प्रॉब्लम कर सकता है कि है ही नहीं वहाँ पे भी, ठीक है, देहरादून आ गया बाय डिफॉल्ट, लेकिन हमें उसको भी वहाँ पे रखना है। वो सबके लिए करना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे देखते हैं ऐड वाले पेज में, हमारे पास और भी ऑप्शंस थे शायद से, तो लिए नहीं हमने, सबको ले लेते हैं। ये तीन ऑप्शन और थे, तीन ऑप्शन उठा के एडिट पेज में डाल देते हैं, और उसमें ये वाली क्वेरी जो हमने यहाँ अंदर लिखी हुई है, इसको यहाँ पे डाल देते हैं, एक दो और तीन, ठीक है। फिर यहाँ से वैल्यूज को उठा लीजिए, और भी तरीके हो सकते हैं, बट अभी हमें एक तरीका दिख रहा है, तो इसको उठा लेते हैं, ठीक है। फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। अब जो लास्ट वाला पार्ट था, अभी तक कोई था नहीं हमारे पास उसमें, अब वो भी आने लग गया, ठीक है। तो इतना आपने सीख लिया, क्या क्या सीख लिया, ऐड कैसे करना है, उसको रिट्रीव कैसे करना है, उसके बाद एडिट करने के लिए वैल्यूज को फॉर्म में कैसे फिल करना है। वैल्यूज को फॉर्म में फिल तो करना ही पड़ेगा ना, अदरवाइज क्या होगा, मान लीजिए आपका एक बड़ा फॉर्म है, तो यूजर सब वैल्यू तो भरेगा नहीं बार बार, उसको सिर्फ एक वैल्यू एडिट करनी है। जैसे मुझे किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में, जैसे यहाँ फर्स्ट वाला देख लीजिए, ये कॉन्टेक्ट मुझे एडिट करना है, मान लीजिए मुझे ये लिखना है, एक ही वैल्यू एडिट कर रहा हूँ ना मैं, तो मैं सारी वैल्यू तो फिल नहीं करना चाहता, ना मुझे याद रहेंगी, किसी भी यूजर को याद नहीं रहेंगी सारी वैल्यूज, इसीलिए उसको दिखनी चाहिए कि पहले से क्या वैल्यू है। अब मैं अपडेट पे क्लिक करूंगा, इसके बाद अपडेट हो जाना चाहिए, बट अभी क्या कुछ एरर्स आ रही है, अभी अपडेट नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसका कुछ करना पड़ेगा, वो क्या करना पड़ेगा, जब ये फॉर्म सबमिट हो रहा है तो उस टाइम पे कुछ करेंगे हम। तो वो क्या क्या रहेगा, सबसे पहले तो वही वाला फंक्शन जो हम आज तक यूज करते आए हैं, इट सेट पोस्ट सबमिट, यानी कि जब कोई बटन पे क्लिक कर रहा है, इसका मतलब अब अपडेट करना चाहता है। अपडेट करना चाहता है तो एक तो इसको नीचे लिख लेते हैं, अब कोई अपडेट करना चाहता है फॉर्म को, तो यहाँ पे हमको अपडेट करने के लिए क्या क्या चाहिए। अब फिर से हमको वही वैल्यू चाहिए, यूजर नेम, ईमेल, कॉन्टेक्ट सिटी, ये सारी चीजें चाहिए ना, तो ये सारी चीजें ऊपर से उठा लेते हैं हम डायरेक्ट, ठीक है। और सारे वेरिएबल को हमें क्योंकि हम पोस्ट से उठा रहे हैं सारी चीजें, ठीक है।
इसको भी पीएचपी की स्क्रिप्ट पीएचपी के टैग के अंदर बंद कर देते हैं। अगर किसी ने सबमिट पे क्लिक किया तब ये काम होना चाहिए। देखते हैं नाम सबमिट है हमारे बटन का कि नहीं है। सबमिट है, इसको अपडेट कर देते हैं, ठीक है, ऊपर भी चेंज कर देंगे, यानी कि अपडेट पे क्लिक हुआ है उसके बाद ये स्टेप्स उठाने हैं। जब इतना हो जाए तो अब क्या करेंगे आप? अब एक एसक्यूएल की क्वेरी बनानी पड़ेगी आपको, लेकिन उससे पहले एक काम करते हैं, सब कुछ सही चल रहा है या नहीं चल रहा है उसके लिए हम इको करवा लेते हैं सारी चीजें एक एक बार, ताकि आप डिबग भी कर लो अगर कोई प्रॉब्लम होगी इस टाइम पे। तो इस स्टेप में कोई प्रॉब्लम आती वहीं पे डिबग करना इज बेटर आइडिया, ठीक है, ना कि बिल्कुल बाद में जाएं और वहां पे एडिट करें। सो विल एडिट इट हियर, कॉन्टेक्ट, और फाइनली सिटी। सो वी हैव दीज फोर वैल्यूज। वापस एक बार जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, फर्स्ट वाले पार्ट पे गए, इसमें कुछ नया कॉन्टेक्ट नंबर डाल दिया, 6 डिजिट का है, सिटी यहाँ से चेंज करके जयपुर कर दी, अपडेट पे क्लिक किया तो कनेक्शन सक्सेसफुल है, अनडिफाइंड यहाँ पे कुछ एरर भी आ रही है देखो, एंड कॉल टू अ मेंबर फंक्शन दिस ऑन बूल इन दिस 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 दिस, ये एरर है 9th लाइन पे, तो 6th लाइन पे और 9th लाइन पे एरर है। कोई बता सकता है ये प्रॉब्लम क्यों है, क्या दिक्कत है इसमें, इस कोड में क्या दिक्कत है? सर आईडी भेजी नहीं है, आईडी की वैल्यू ना लो तो एरर दे रहा आईडी में। कोई एरर बता सकता है क्या प्रॉब्लम है? ये जो एरर्स आ रही हैं या जो ये वार्निंग्स आ रही हैं क्यों आ रही हैं? सर आईडी की वैल्यू भेजी नहीं। पहली एरर देखो क्या है, अनडिफाइंड इंडेक्स आईडी, ये क्यों आ रहा है? कोड देखो वही है, कोड में तो कोई चेंज नहीं किया हमने, पहले एडिट वाले पेज पे आए थे हम तो हमें आईडी मिल गई थी, सो अब क्यों प्रॉब्लम हो रही है? बच्चों को बता सकता है क्या प्रॉब्लम हो रही है? आप बताओ, इनको बोलो, आप बताओ क्या नाम है आपका? गौरव जी बताओ क्या दिक्कत है, क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन क्या पूछा मैंने? अरे तुम्हारी दिक्कत नहीं कोड में, तुम्हारी दिक्कत तो मैं समझ रहा हूँ, कोड में बताओ क्या प्रॉब्लम है, एरर क्यों आ रही है? बाहर जाओ तुम, जाओ जाओ छोड़ दो क्लास, कोई नहीं जाओ। गौरव के अगल में कौन बैठा है, क्या नाम आपका बताओ? देवान नहीं पता, फर्स्ट लैब से क्या होता है, अगर तुम सेमेस्टर के एंड में फर्स्ट लैब अटेंड करोगे तो एग्जाम देने से पहले बोलोगे फर्स्ट लैब मुझे पास कर देना, ये लास्ट पेज में एक रिक्वेस्ट लिख के आ जाओगे ऐसे ऐसा जैसे बाकी बच्चे लिखते हैं, ये तो नहीं चलेगा। तो बता सकता है क्या प्रॉब्लम है इस कोड में? ये देख लो, एरर देख लो, अनडिफाइंड इंडेक्स आईडी आ रहा है जब मैं एडिट पे क्लिक कर रहा हूँ और अपडेट पे क्लिक कर रहा हूँ उसके बाद। सर मेथड पोस्ट होगा शायद इसमें,
बताओ सर, मेथड पोस्ट होगा शायद इसमें कैसी जगह। सर को आवाज नहीं जा रही है। हेलो, जो भी सर? पता है उसको बता दो। नहीं, क्या लग रहा है सर? क्यों नहीं कर पा रहा है? आईडी कहां से पता चलनी थी उसको? जब आप पहली बार एडिट पेज पे आए, अब देखो यहाँ पे फिर से देखना, ठीक है? यहाँ पे आओ, मैंने फर्स्ट पे क्लिक किया, अब यूआरएल देख लो, ठीक है? यूआरएल दिख रहा है आपको? अब मैं इसमें कुछ चेंज कर रहा हूँ, लो चेंज कर दिया, सिटी भी चेंज कर दी, अपडेट पे क्लिक किया, अब एरर देखो और यूआरएल देखो क्या हुआ, आईडी नहीं आ रही है। इसका मतलब आईडी भेजनी चाहिए अभी भी हमको दोबारा। हेलो, ठीक है? Hello. अगर आईडी नहीं भेजेंगे तो प्रॉब्लम करेगा, या तो कुछ और कंडीशंस लगाएं, लेकिन अभी हम सिर्फ आईडी यहां पे फॉर्म पे अटैच करके भेजेंगे साथ में। वो कहां पे भेजेंगे? जहां पे एक्शन लिखा हुआ है, क्योंकि एक्शन का मतलब होता है किस पेज पे हम जा रहे हैं इसके बाद, क्लिक करने के बाद। सो विल पुट क्वेश्चन मार्क आईडी इक्वल टू, इतना तो यहीं पे कर लेते हैं। उसके बाद हमको पीएचपी का कोड रखना पड़ेगा, बिकॉज ये वाला पार्ट क्या है, डायनेमिक है, क्योंकि आईडी बदलती जाएगी हर बार। और ये आईडी कहाँ से आ रही थी? गेट से आ रही थी, ठीक है? तो आपको साथ में यहाँ पे लिखना पड़ेगा गेट आईडी, ये लिख दिया मैंने। तो अब एक बार फिर से ट्राई करते हैं, अभी तो खैर रिफ्रेश कर लेंगे एक बार। अच्छा, कोई और गलती हुई है? सिंटैक्स एरर, कुछ प्रॉब्लम है। एक सेकंड ऊपर ट्राई। अच्छा ठीक है, आईडी तो हमारे पास आ जाएगी ऊपर से, वैसे भी हम डायरेक्टली आईडी को यूज कर लेते हैं। आईडी तो हमारे पास है ना ऑलरेडी, डॉलर आईडी लिख लेते हैं, इतने से भी हमारा काम चल जाना चाहिए। फिर से रिफ्रेश करते हैं, इस पेज पे आए, सिटी चेंज कर लेते हैं सिर्फ एक बार, अपडेट पे क्लिक करते हैं। अब देखो सारा का सारा रिकॉर्ड हमें दिख रहा है ऊपर, और अब यूआरएल भी सेम सही हो गया जो होना चाहिए था, ठीक है? यूआरएल के कुछ और होने से हमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है। अगर हम आईडी वहां पे पास भी कर रहे हैं तो हमें कुछ ज्यादा फर्क पड़ नहीं रहा है। आप हिडन भी रख सकते हैं वैसे, और फिर वहां से वैल्यू पिक कर सकते हैं, ठीक है? लेकिन अभी के लिए मान लीजिए इतना हुआ। अपडेट पे क्लिक किया हमने तो हमको ये रिकॉर्ड दिखने लग गया, ये नेम है, उसके बाद ईमेल आईडी है, फिर कॉन्टेक्ट नंबर है, और फिर सिटी है। अगर मैं कॉन्टेक्ट नंबर बदलना चाहूँ, ये बदला मैंने, क्लिक किया, ऊपर भी चेंज हो गया, यानी कि वैल्यू एक्सट्रैक्ट हो रही है प्रॉपर। अब व्हाट इज नेक्स्ट ऑप्शन? हाँ, अभी होगा इसके बाद। अभी देखो हमने इको किया, सिर्फ हमारा काम इको करने का तो है नहीं, हमें क्या करना है, अपडेट करनी है वैल्यूज। तो उसके लिए एक काम करेंगे, सबसे पहले एक एसक्यूएल क्वेरी बनाएंगे। एसक्यूएल क्वेरी में क्या होगा, अपडेट के लिए क्या क्या कमांड होती है, अपडेट यूजर्स, अपडेट यूजर्स, आगे वैल्यूज नहीं, वो तो इंसर्ट के लिए होता है। इंसर्ट और अपडेट में डिफरेंस है। इंसर्ट में नई वैल्यू पूरी पूरी रो ऐड करते हैं आप, नई वाली, बट इन केस ऑफ अपडेट यू अपडेट पर्टिकुलर वैल्यूज। जैसे यहाँ पे मुझे कुछ कुछ चीज चेंज करनी है, अगर यूजर नेम बदलना है या ईमेल आईडी बदलनी है तो वही बदलूंगा, ना कि पूरा का पूरा कोड, ठीक है? अब इसमें क्या लिखूं और
अपडेट की कमांड होती है, अपडेट टेबल का नाम, सेट आगे क्या, जो जो चीजें आपको चेंज करनी है। अभी हमारे पास चार चीजें आ रही हैं, एक यूजर नेम, एक ईमेल आईडी, कॉन्टेक्ट और सिटी, ये चार चीजें बदलनी है हमें। तो सेट क्या क्या करना है, ये चारों चीजें करनी है, लेकिन किस बेसिस पे, पहले कॉलम के नाम भी देखने पड़ेंगे जो डेटाबेस के अंदर है। तो वो क्या क्या थे, एक तो नेम था और क्या था, ईमेल, तीसरा कॉन्टेक्ट और चौथा सिटी, ये चार चीजें बदलनी है आपको, ठीक है। तो इन चार चीजों में क्या क्या सेट करना है आपको, नेम में क्या सेट करना है आपको, नेम में आपको क्या सेट करना है, नेम में आपको सेट करना है यूजर नेम, ईमेल में क्या सेट करना है आपको, ईमेल में क्या सेट करना है, ईमेल, कॉन्टेक्ट में, पता है ना आपको हम यहाँ पे डॉलर साइन के साथ क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि ये वो वाली वैल्यूज हैं जो अभी हमने ऊपर फॉर्म से ली है, और लेफ्ट साइड वाली जो वैल्यूज दिख रही है वो कौन सी वैल्यूज हैं, वो वाली वैल्यूज हैं जो कि डेटाबेस में कॉलम का नाम है। अभी चीजें ठीक करेंगे इसमें, प्रॉपर अभी सही नहीं है, लेकिन एक रफ आइडिया देख लीजिए कि ऐसा ऐसा लिखना है। और ये किस केस में, ये किसके लिए अपडेट करना है, कौन सी रो को अपडेट करना है हमें, वेयर क्या आईडी इक्वल टू जो भी आईडी हमारे पास है, ठीक है बच्चों, कितना ठीक है, कोई गड़बड़ है इसमें, और जब इतना लिख देंगे हम, इसके बाद फिर से MySQLi क्वेरी, उसके अंदर दो चीजें पास होंगी, वन इज कनेक्शन एंड सेकंड इज SQL क्वेरी। अगर इसने अपडेट कर दिया, ठीक है, अगर इसने अपडेट कर दिया तो हम मैसेज पास कर सकते हैं कि डेटा सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है, वो आप इफ कंडीशन के साथ पास कर सकते हैं। अगर ये कुछ रिटर्न कर रहा है तो आप लिख सकते हैं इको डेटा अपडेटेड, एल्स नहीं तो मैसेज पास कर देंगे कि अपडेशन फेल्ड हो गया। तो अभी अगर अपडेशन पास होता है तो सक्सेसफुल वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, मैसेज आ जाएगा, अदरवाइज फेल्ड वाला मैसेज आ जाएगा। तो एक बार चेक कर लेते हैं वापस डिटेल्स वाले पेज पे, हम पहले एडिट पे क्लिक किया, ये सबसे पहले ये कॉन्टेक्ट नंबर एडिट कर देता हूं यहाँ पे, और सिटी अपडेट कर देता हूँ, मसूरी कर देते हैं, ठीक है। अपडेट पे क्लिक किया, फेल्ड हो गया, फेल्ड हो गया। डेटाबेस में भी चेक कर लेते हैं एक बार कि सच में फेल हुआ, कैसे बता रहा है, तो सच में फेल हुआ है। अगर आप देखेंगे फर्स्ट रो वैसी की वैसी जैसे थी, ना सिटी चेंज हुई ना कॉन्टेक्ट नंबर चेंज हुआ। तो अब कोड देखो एक बार और बताओ कहाँ पे गलती है, क्या प्रॉब्लम है कोड में।
क्या प्रॉब्लम क्या हो रही है कोड में, क्यों क्यों दिक्कत कर रहा है? ठीक है, यहाँ देख लो, सिंगल कोर्स में बंद कर देंगे। ठीक है, ऐसी आईडी को भी क्लोज कर देंगे सिंगल कोर्स में। नाउ अगेन ट्राई टू एडिट इट, एक बार पीछे चलते हैं मेन पेज पे, क्लिक ऑन एडिट, अगेन चेंज द कॉन्टैक्ट नंबर, चेंज द सिटी, क्लिक ऑन अपडेट, अगेन फील्ड। ओके, फिर से फेल हो गया है, कुछ और प्रॉब्लम है। नेम में कोट आएगा, ब्लॉक कोट कह रही हो आप ऐसे? वैसे ये ना भी हो तो मेरे ख्याल से फर्क नहीं पड़ेगा, ट्राई कर लेते हैं, लेकिन ब्लॉक कोट ही आएगा अगर आएगा, वैसे कोट तो नहीं आएगा इसमें। ठीक है, एक बार फिर से ट्राई करते हैं। सिटी चेंज करके देखते हैं, सिर्फ फील्ड का पता चल जाएगा, अभी भी फील्ड है लेकिन। कॉलम नेम सही है, नेम यूजर नेम है, हमने नेम लिखा हुआ है। एक तो ये गलती है सबसे बड़ी, इसका ध्यान नहीं दिया गया, लेकिन यहाँ पे यूजर नेम होना चाहिए। ठीक है, इसलिए फील्ड आ रहा है। अगर हम एरर्स को डिटेल्स में चेक करते, जो भी एरर फंक्शन होता कोई, तो हमें पता चल जाता कि यूजर नेम जो हम नेम लिख रहे थे पहले, वो कोई कॉलम एग्जिस्ट नहीं करता है। अब फिर से ट्राई करते हैं, अब मेरे ख्याल से चीजें सभी सही है। वापस आते हैं, फर्स्ट वाले एडिट में जाते हैं, अभी भी फेल हो रहा है। जो वेरिएबल्स है इनको क्लोज करते हैं कोट्स में और फिर ट्राई करते हैं। कि कोट्स में इन्हीं को बंद किया जाता है जो वेरिएबल्स होते हैं। तो लेट्स ट्राई वंस अगेन, एडिट पे क्लिक किया, चेंज किया, अब डेटा सक्सेसफुली अपडेट हो गया। ठीक है, हमने क्या किया, जो वेरिएबल्स है उनको क्लोज किया सिंगल कोट्स में। अगर डेटाबेस देखें
तो अभी देखो फर्स्ट रो को देखो, सिटी देहरादून है, रिफ्रेश करेंगे तो चेंज हो गई। ठीक है बच्चों, क्लियर है सबको? एक बार क्वेरी देख लीजिए क्या लिखी हमने, ये क्वेरी है। ये क्लियर है सबको? अब एक चीज देख लीजिए, जैसे आपने ये काम कर लिया, डेटा सक्सेसफुली अपडेट हो गया, आप मैसेज दिखाना चाहे दिखा सकते हैं, नहीं दिखाना चाहे नहीं भी दिखा सकते हैं, लेकिन इसके बाद एक काम कर सकते हैं आप, एक हेडर फंक्शन है हमारे पास, यूजिंग हेडर फंक्शन लोकेशन लिखना है आपको, और उसके बाद जहां इस पेज को रिडायरेक्ट करना चाहते हैं वो लिख देंगे यहाँ पे। तो जैसे मैं इसको details.php में भेजना चाहता हूँ, इसके बाद तो details.php लिख दूंगा। ठीक है, तो एक बार वापस आते हैं पेज पे अपने, डिटेल से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पेज पे क्लिक किया, कॉन्टेक्ट नंबर चेंज करते हैं, ठीक है 9876987698, सिटी फिर से चेंज करते हैं, नैनीताल कर देते हैं। अपडेट पे क्लिक किया, सीधा इंडेक्स जो भी आपका डिटेल्स पेज है उस पे आ गया, और आप देखो एडिट भी हो गया है। ठीक है, तो आपको ये पता चल गया एडिट कैसे करना है और पेज को रिडायरेक्ट कैसे करना है, कई बार जरूरत पड़ सकती है आपको रिडायरेक्ट करने की, तो हेडर फंक्शन का यूज कर लेंगे आप। क्लियर एवरीवन? तो ये तो हो गया एडिट से, अब डिलीट पे क्या करना है, सारे क्रड ऑपरेशन आज कंप्लीट कर लेंगे। डिलीट पे क्लिक करेंगे तो अभी तो कुछ भी नहीं हो रहा है, देखो पेज पे जा भी नहीं रहा है, तो एक बार वापस देखते हैं अपना पेज डिटेल्स वाला और डिलीट में जाते हैं, क्योंकि पहले तो हमारा काम यह डिलीट पे भेजना है उसे। जैसे ऊपर वाले पेज में देखा जाए ये वाला पेज, तो ये एडिट का था, इसी की जगह अपडेट करते हैं, वैल्यू डिलीट, delete.php, बाकी तो सब सेम रहेगा, बाकी चीजें सेम रहेंगी ना, एडिट जैसे तो होगा। ठीक है, और डिलीट वाला पेज मैंने पहले से बना रखा है, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं फिर से id इक्वल टू गेट id रिकॉर्ड डिलीटेड विथ id इक्वल टू $id। तो अब जब डिलीट वाले पेज पे जाएगा तो ये मैसेज आएगा, अभी डिलीट नहीं हुआ है बस मैसेज आएगा सिर्फ। ये लास्ट वाला रिकॉर्ड है, देखिए इसकी जितनी भी आईडी होगी, डिलीट पे क्लिक किया, रिकॉर्ड डिलीटेड आईडी 13। ठीक है, वापस आएंगे तो डिलीट हुआ नहीं है अभी तक, हमने बस मैसेज पास किया है। अगर डिलीट करना है तो क्या करना पड़ेगा, डिलीट करने के लिए क्या मैसेज पास करना पड़ेगा यहाँ पे, या क्या क्वेरी लिखनी पड़ेगी हमें? क्या क्वेरी होनी चाहिए बताइए? डिलीट फ्रॉम यूजर्स वेयर आईडी इक्वल टू $ID। ठीक है, उसके बाद अगर सक्सेसफुली डिलीट हो जाता है तो यहां पे मैसेज पास कर देंगे,
ठीक है बच्चों, हाँ वो लिख रहे हैं अभी, ठीक है। तो SQLi क्वेरी वो कहाँ पे लिखना है, इफ के अंदर लिख लेंगे माई SQLi क्वेरी, इसके अंदर पास कर देंगे कनेक्शन और SQL, इससे पहले इंक्लूड कर लेंगे, इंक्लूड क्या करना है हमें, क्या इंक्लूड करना है, config.php, क्योंकि डेटाबेस का कनेक्शन तो वहीं से बनेगा। तो करें स्टार्ट, डिलीट करना, डिलीट का तो बहुत छोटा कोड है। अब देखो ये लास्ट वाला रिकॉर्ड है, एक रिया नाम से है और नैनीताल सिटी है, तो दोनों काम कर लेते हैं, एडिट पे जाके पहले एडिट कर लेते हैं एक बार, और ये नैनीताल की जगह इसको कुछ और लखनऊ कर देते हैं। अपडेट किया, लखनऊ हो गया, देखो रो दिख रही लास्ट वाली। अब डिलीट भी कर लेते हैं साथ में, डिलीट पे क्लिक किया, कनेक्शन सक्सेसफुल, रिकॉर्ड डिलीटेड विद आईडी इक्वल टू 13, ठीक है। वापस वाले उसी पेज पे आते हैं, रिफ्रेश करके देखो, देखो रिकॉर्ड डिलीट भी हो गया, लास्ट वाली रो दिख नहीं रही ना, वो गायब हो चुकी है। आप चाहो तो डिलीट में, जब डिलीट करते हो तो जब आपने ये लिखा कि रिकॉर्ड डिलीट हो गया, इसकी जगह आप वही काम कर सकते हो, हेडर लोकेशन और details.php वाला पेज, आप साथ में कोई वेरिएबल्स वगैरह सेट कर सकते हैं यहाँ से, जो कि उस पेज में जब जाएगा तो ये बता देगा कि रिकॉर्ड डिलीट होके आ रहा है, ऐसा कुछ कर सकते हैं, समझ रहे हो बात को। डिटेल्स पेज पे हम कहाँ से आ रहे हैं ये भी तो हमको पता होना चाहिए ना, एडिट से आ रहे हैं या डिलीट से आ रहे हैं, तभी तो हम ये बताएंगे कि हमने एडिट किया रिकॉर्ड को या डिलीट किया, ठीक है। तो अभी फिलहाल ऐसा कुछ कर नहीं रहे, लेकिन एटलीस्ट उस पेज पे चले जाए ये चाहते हैं हम। तो अभी देखो मैं लास्ट वाला जो रोहित वाला रिकॉर्ड है ये डिलीट करना चाहता हूँ, क्लिक किया डिलीट पे, डिलीट हो गया, देखो एक ही झटके में डिलीट हो जा रहा है देखो। पर क्या ये सही तरीका है कि एक ही झटके में डिलीट हो जाए, कुछ तो ऐसा होना चाहिए ना जो हमें बताए कि डिलीट करना भी चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो, ऐसे में तो सारे रिकॉर्ड गायब हो जाएंगे गलती से क्लिक किया तो। तो इसमें रोल रहेगा जावास्क्रिप्ट का, तो जब हम जावास्क्रिप्ट पढ़ेंगे थोड़ा थोड़ा, वैसे तो कंफर्म बॉक्स होता है जावास्क्रिप्ट में, उससे कंफर्म करते हैं हम कोई चीजें, उससे पता चल जाएंगे हमें, ठीक है। लेकिन डिलीट ऐसा नहीं करना है, ऐसे देखो अभी मैं एक एक करके क्लिक कर रहा हूँ, सब डिलीट होता जा रहा है देखो, तो ये सही तरीका नहीं है। डेटाबेस अगर ओपन करके देखें तो चार रिकॉर्ड बचे हुए हैं सिर्फ, तो डिलीट ऑपरेशन कभी भी इस तरीके से परफॉर्म नहीं कर रहा है, क्योंकि डेंजरस ऑपरेशन है, ठीक है। इंडस्ट्रीज में जनरली क्या होता है, डिलीट नहीं होता है, एक कॉलम होता है डेटाबेस में, मतलब जहां मैंने काम किया तो वहां पे ऐसा था, मोस्टली जगह वैसे ऐसे ही होता है, इज डिलीटेड एक कॉलम होता है जो कि ट्रू या फॉल्स होता है बस, अगर आपने डिलीट पे क्लिक किया तो वो उसको ट्रू कर देगा, डिलीट हो गया, बट वो है अभी वहां पे, अगर वापस कभी बोला गया कि वापस लेके आओ उसको, क्लाइंट ने बोल दिया किसी को, गलती से किसी से डिलीट हो गया, जैसे आपने क्लिक कर दिया हो गया, तो आप रिक्वेस्ट कर सकते हो कि हमसे गलती से डिलीट हुआ हमारा डेटा, प्लीज वापस ला दीजिए। पहले तो एक कन्फर्म का ऑप्शन आना चाहिए, एक बात तो हो रही गई, लेकिन कन्फर्म के बाद भी किसी ने गलती से कर दिया तब भी वो डेटाबेस में रहना चाहिए, तुरंत कभी भी डिलीट नहीं होना चाहिए कुछ भी, आ रही बात समझ में। तो एक बार आप लोग ट्राई कर लेंगे ये सब कुछ, ठीक है। तो क्रड ऑपरेशन में इतना ही है, इसको 10-15 मिनट का टाइम लेके आप थोड़ा ट्राई कर लो ये सब चीजें, मैं सारा कोड गिटहब पे पुश कर देता हूँ, वहां से देख लीजिएगा, उसके बाद हम जावास्क्रिप्ट पे थोड़ा फोकस करते हैं फिर, ठीक है। पीएचपी का अभी के लिए इतना है, और भी चीजें लेकिन एटलीस्ट इतना तो कम से कम करें आप पहले, उसके बाद कुकीज एंड सेशंस, लॉगिन वगैरह, फॉर्म बनाना, वो सब चीजें हैं, पर वो अभी नहीं कवर कर रहे हैं, वो इसलिए भी कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि एग्जाम में आपका जावास्क्रिप्ट तक वैसे तो लेक्चर आ रहे हैं, बट स्टिल ठीक है, जावास्क्रिप्ट वाला पार्ट भी मैं थोड़ा कवर करना चाहता हूं, तो इसको यहीं पे क्लोज करते हैं पीएचपी वाला पार्ट, ठीक है। किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिएगा,
है।